हे गाइस, तो आज हम इस गाड़ी की टाइमिंग चेन को चेंज करने वाले हैं। इस गाड़ी की टाइमिंग चेन से काफ़ी साउंड आ रहा है। अगर आपकी गाड़ी में भी इसी तरह से साउंड आता है, आप अपनी गाड़ी की टाइमिंग चेन को चेंज करवा सकते हैं। तो आइए इसकी टाइमिंग चेन को हम चेंज करते हैं।